नमस्कार दोस्तों, मैं आपको खांसी के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने जा रहा हूँ। सर्दियों में खांसी आमतौर पर बूढ़ा, बच्चा, बड़ा कोई भी हो बहुत परेशान करती है। आपको करना क्या है, केले का सूखा पत्ता लेकर उसको पीसकर पाउडर बेस बना लेना है। उस पाउडर का आधा चम्मच और उसमें आधा चम्मच शहद का मिक्स करके आपको चटनी बेस उसका तैयार करना है और दिन में 2 बार 1-1 चम्मच चाटना है।